होम्योपैथ में एक शाख है जिसका नाम बायोकेमिस्ट्री है उस शाख में बिलमून आगाज दसवें हिस्से से होता है और इसी को अक्सर जगह स्टिक करते हैं अगर सौ में चला जाए दवा बनाने का तरीक तो उसी दवा का नाम होम्योपैथिक दवा बन जाता है उसका तरीका यह है कि एक टिकिया अगर किसी जहर की ली है उसमें दस टिकिया मीठे की डालें उसी सब, उसी साइज़ या वज़न की उनको अच्छी तरह पीसें पीसते रहें यहाँ तक कि यकीन हो जाए कि वह यकजान हो गई है और असल जहर का हर ज़र्रा उसके जर्रात में बराबर तकसीम हो गया है उसके बाद उसमें से एक टिकिया अगर टिकिया बना लें या एक हिस्सा ले लें और उसको दोबारा दस हिस्से और मीठा डालकर फिर इसी तरह घोटे और पीसते रहे तो उससे दो टू एक्स बन जाएगी पहली का नाम है वन एक्स दूसरी का नाम है टू एक्स एक्स का मतलब भी दस है लेकिन एक्स इस्तेमाल होता है बायमिक दवाओं के तरीक के मतलब और डी आमतौर पर होम्योपैथिक तरीक की दवाओं पर इस्तेमाल होता है तो वाली दवाओं में हमेशा आपको एक्स मिलेगा वन एक्स टू एक्स थ्री एक्स सिक्स एक्स और बज दफ़ा ये थर्टी एक्स तक भी चली जाती है मैंने तो आमतौर पर सिक्स एक्स ही इस्तेमाल की है ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करने की जरूरत नहीं आई ट्वेल्व एक्स भी हो जाती है जब ज़्यादा ऊपर जाना हो तो मैं उसी दवा का होम्योपैथिक तरीक को बनाया हुआ महलूल इस्तेमाल करता हूँ भैया इसके के भी नहीं रहूँ लेकिन बाद लोगों को जो बायोकेमिस्ट्री के, के जुनून होता है गैर मामूली बायो डॉक्टरों का ख्याल है कि हर मरज का इलाज बायो केमिस्ट्री से हो सकती है उन्होंने इस पर छोटी छोटी किताबें भी लिखी हुई हैं बायो केमिस्ट्री को ट्वेल्व टिस्सू रेमेडी भी कहा जाता है और 12 टिस्सू से मुराद वो बारह नमकियात हैं जो इंसानी खून में मौजूद हैं और उनके बग़ैर इंसानी खून का और इंसानी सेहत का तोज़न कायम नहीं हो सकता उनका एक तोन अल्लाह तला ने खून के अंदर कायम फरमा दिया है वो तोन कायम रहना इंतहाई ज़रूरी है इसलिए बीमारियों में बावजूद इसके कि मरीज बहुत शरीर बीमार हो चुका हो इला माशा वह तोन नहीं बिगड़ता और और चीज़ों के जिसम के हिस्सों को कुर्बान कर दिया जाता है लेकिन उसके तोजुन को कायम रखा जाता है मस नमक अगर खून में कम हो रहा है तो जिसम के बाद हिस्सों से वो नमक वापस खून में आ जाएगा नेट्रम है या काली है पोटाश कम हो रही है तो वो वापस आ जाएगी ऐसे मौके पर कमज़ोरी बहुत महसूस हो गई और कैल्शियम की कमी वाक़ हो जाती है खून का तोज़न हाल कायम रखने की कोशिश की जाती है यानी खुला तानून बना रखा है कि खून को ज़्यादा अहमियत मिलती है बस जहाँ से कोई नमक जिसम के हिस्से से कम हो जाए और खून में दाखिल हो जाए तो वो वहाँ की कमज़ोरी पैदा हो जाती है बायो का ख्याल ये है कि नमकियात का तोज़न बिगड़ने से इंसानी आज़ा बीमारियों के मुकाबले के अहल नहीं रहते इसलिए अल्लाह ताला ने जो हमें बारह नमकियात अता फरमाई हैं और खून के लिए वो काफ़ी हैं इसलिए हमारे लिए बहुत काफ़ी है कि इनके अंदर रहते हुए हर बीमारी का इलाज करें लेकिन इन बारह नमकियात के अलावा भी खून में बहुत सी चीज़ें हैं और जिगर भी बहुत शुमार दवाइयाँ बना रहा है और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं मसलन इंसुलिन तो इन बारह में शामिल नहीं लेकिन अगर ये ना हो तो फिर मरद पैदा हो जाता है इसका जवाब ये देते हैं कि इंसुलिन का ना होना भी इन्हीं की खराबी की वजह से है अगर यह बारह नमकियात जिसमें अपना तोज़न बराबर रखें तो इंसानी अजा हर किस्म के अजा की सेहत की ज़मानत है अगर इनमें तोन बिगड़े तो फिर ख़राबी होती है लेकिन वाक्य यह है कि आम बीमारियों में देखा जाए इनका तोज़न नहीं बिगड़ता जब तवाज़न बिगड़े तो अमूमा मौत का ऐलान होता है और जब मरीज़ मर, अपने मरीजों मौत में मुबला होकर मौत के करीब पहुंचता है फिर ये निज़ाम बिगड़ जाता है फिर डॉक्टर जो मर्जी कर लें फिर खून के तोज़ुन को कायम नहीं रख सकते और फिर कोई दवा काम नहीं करती इसलिए वो उनकी बात में कुछ वजन ज़रूर है लेकिन ये दावा कर लेना कि इसके सिवा कोई दवाई नहीं हैं ये गलत बात है और बहुत ही बड़ी मुसीबत गले से सेहड़ने वा, से वाली बात है कि इन बारह के अंदर ही रहना है जबकि मालूम है कि दूसरी दवाएं बहुत अच्छा असर दिखाती हैं हर बीमारी के साथ ताल्बु रखने वाली दवाएं मौजूद हैं इसलिए रोज़मर्रा के लिए इन दवाओं का इस्तेमाल करना कोई तो हर्ज नहीं और सफर में अमूमन फ़ायदा देती हैं लेकिन अब अब किसी को चोट लगी है मसलन तो वो ढूंढता रहा बारह में से कौन सी चीज़ है जो चोट के लिए मुफीद होगी कुछ नहीं मिलेगा उसको फैरम फास्ट होगी ये जो इब्तदाई तौर पर एकोनाइट का बदल समझा जाता है जैसे एकोनाइट है ना हर बीमारी के आगाज में दे दो फैरम फास्ट भी हर बीमारी के आगाज में दे देते हैं तो बहरहाल वे ये एक जबरदस्ती की पाबंदी अपने ऊपर आज करने वाली बात है जो बड़ी मुसीबत डाल देती है इसलिए खुला जहन रख कर चलना चाहिए जहां से शफा मिल जाए बारह के अंदर रहना ज़रूरी नहीं है मगर अगर इनसे कोई चीज़ ऐसी इनमें से कोई चीज इन ऐसी चीज़ हो जो किसी मौजूद बीमारी में अच्छा असर दिखा, दिखाती है तो ज़रूर इस्तेमाल करें जिस जिसका मैंने ज्यादस के लिए आपको बताया था वो एक ट्वेल्व टि के अंदर ही है यानी बारह नम्कियात के अंदर रहते हुए ज़्यादस का एक अच्छा इलाज मुमकिन है मगर बाफ़ा बिल्कुल कोई असर नहीं दिखाती ये दवा